रोड्स है ना वो डेंजर है गाइस। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे। और आज देख सकता हूँ फुल हाइपर मोड में, ठीक है। और आज होगा हाइपर राइड। और अभी टाइम क्या हो रहा है पता है? 12:01। और मैं निकला हूँ हाइपर राइड के लिए। और देखो फोग कितना ज़्यादा है ना, क्या बताओ आप लोगों को। ये चेक करो आप लोग। और गाइस आज होने जा रहा है हाइपर राइड, तो वीडियो में साथ रहना। और जो लोग नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। ओह माय गॉड, GT 650 है क्या? देखते हैं बंदा रेस लगाता है कि नहीं। रेस लगाएगा तो मज़ा ही आ जाएगा, क्या बोलते हो? ओहो हो, फुल पावर। देख रहे हो। और एक चीज़ बोलना चाहता हूँ गाइस, आज का वीडियो देखने से पहले ना हेडफोन लगा लो, क्योंकि आज खतरनाक साउंड आने वाला है। प्योर साउंड प्लस हाइपर राइड, क्या बोलते हो? ओहो हो। और गाइस ये जो नाइट राइड होती है ना, देखो कितना शांत है और कितना मज़ेदार है, क्या बताओ आप लोगों को। कितना मज़ा आता है ना राइड में निकालने के बाद। ओह, साउंड सुनो सिर्फ भाई। एग्जॉस्ट नहीं है फिर भी बहुत लाउड है ना। इंडियन रोड्स है ना वो डेंजर है गाइस। अगर आप हाइपर राइड करते हो ना तो रोड का पूरा एक्सपीरियंस रहना चाहिए इंडियंस रोड के लिए, ठीक है। और खासकर सिटी के अंदर है भाई, बहुत ख़तरनाक होते हैं। अचानक से गड्ढा आ जाएगा, अचानक से स्पीड ब्रेकर आ जाएगा, ठीक है। अचानक से कुछ गिरा हुआ मिलेगा भाई, बहुत डेंजर है बहुत। वो सब छोड़ो, राइड एंजॉय करो, ठीक है। इसके साउंड से भी लोग डर जाते हैं जब बाजू से निकलता हूँ ना, हूँ ही करके। भाई एग्जॉस्ट लगाऊंगा तो सोचो क्या हाल होगा। देखो कैसी उठती है, देखा? माय गॉड, आज तो मज़ा ही मज़ा है। यहाँ पे फुल जाम रहता है आज। देखो एकदम नहीं है, पूरा फ्री। ओहो हो।
बाइकर्स तबाही मचाते हैं रोड में, क्या बोलते हो? देखो यहाँ पे सिग्नल लगने के बाद भी लोग रुकते नहीं है। यही वजह बन जाता है ज़्यादा एक्सीडेंट होने का। पर क्या करें, हम तो नहीं रुक सकते ना। हो फुल पावर। ऐसा होना चाहिए नाइट राइड। ऐसे खाली सड़कें हो और अपनी बाइक हो साथ में, और क्या चाहिए हाइपर राइड के लिए। देख रहे हो? गाइस बहुत डर लगता है ऐसे कोई ट्रक अचानक से निकल आता है ना। और ये बताओ मेरे को, आप लोग वीडियो को लाइक किए हो कि नहीं? सब लोग लाइक करके जाओ। जो जो लोग लाइक करेंगे ना, मैं समझूंगा कि नहीं आप लोगों को हाइपर राइड या तो नाइट राइड अच्छा लगता है। फिर से ये रोड बंद कर दिया। गाइस एक चीज़ बताओ, मेरे को अचानक से ध्यान पड़ा, मैं 15 किलोमीटर आ चुका हूँ ओनली 14 मिनट। ओह माय गॉड, कैसे पॉसिबल ये सब रोड में? और गाइस देखो, इन कितने गाड़ी चल रहा है ना, इन सब में मैं अकेला बंदा हूँ जो फुल जोश में फुल एनर्जी के साथ राइड कर रहा हूँ। ये होता है जुनून, क्या बोलते हो?
गाइस आज का मज़ेदार वीडियो एंड होता है यहाँ पे। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट और शेयर कर देना। और जो लोग नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हो यार, सब्सक्राइब कर लेना।